नमस्कार दोस्तों आजकल मौसम चेंज हो रहा है और मौसम चेंज होने की वजह से हमें भी फीवर, सर्दी, खांसी, जुकाम जो है काफ़ी बीमारियां जो वो देखने को मिलती हैं। और आजकल तो वैसे भी कोरोना काल चला हुआ है, तो कोरोना काल में अगर किसी को भी खांसी हो जाती है तो दूसरा बोले ना बोले हम खुद ही महसूस करते हैं कि कहीं हमें भी कोरोना तो नहीं हो गया है। दोस्तों मैं आज आपको खांसी का बिल्कुल रामबाण इलाज जो वो बताऊँगी। और ये है शहद, हनी, और ये है सीतोपलादी चूर्ण। तो सीतोपलादी चूर्ण आप या तो मेडिकल स्टोर से भी ले सकते हैं या जो आयुर्वेदिक डिस्पेंसरी होती है हमारे गांव में, और वहाँ पे भी ये चूर्ण जो है मिल जाता है। आपको चाहे सूखी खांसी है या बलगम वाली किसी भी तरह की खांसी है तो इससे जो है वो आपको काफ़ी रिलीफ मिलता है। ये देखो, मैं इसमें सीतोपलादी जो चूर्ण था उसको निकाल के मैंने इसमें 1 चम्मच डाला और अब मतलब 1.5 चम्मच के आसपास मैंने इसमें जो है सीतोपलादी चूर्ण जो वो डाला। अब इसमें मैं जो है शहद ऐड करूँगी। अगर मैंने 1.5 चम्मच जो है वो सीतोपलादी चूर्ण डाला है तो मैं 1 चम्मच इसमें और शहद जो वो ऐड करूँगी। अब जो है शहद हमने ऐड कर दिया है और शहद को ऐड करने के बाद इसको शहद को अच्छी तरह से मतलब इसमें दवाई में बिल्कुल मिक्स करना है। मैंने इसमें 1.5 चम्मच जो वो चूर्ण का डाला, सीतोपलादी चूर्ण का, और 1.5 चम्मच मैंने इसमें जो वो शहद ऐड किया। जब हम इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे तो इसका ये पेस्ट जो वो तैयार हो जाएगा। अब जिसको भी घर में खांसी है उसको 1 चम्मच जो है पूरा दे देना है। दिन में मतलब 3-4 बार अगर आप इसका सेवन करोगे तो 2-3 दिनों में ही आपकी खांसी जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है और जो बलगम है वो बाहर निकलना जो शुरू हो जाता है। थैंक यू।